हेलो फ्रेंड्स, ये कार है फोर्ड फिएस्टा डीज़ल। इसमें प्रॉब्लम, कार स्टार्ट नहीं हो रही है। ये दूसरे वर्कशॉप से आई है अपने पास। इमोबिलाइज़र का लाइट शो हो रहा है, देखिए। ये वर्कशॉप वाले ने ट्राई किए लेकिन हुआ नहीं, फिर अपने पास लेके आए टोइंग करके। चलिए एक बार देखते स्कैनर कनेक्ट करके क्या प्रॉब्लम मिल रहा है। देखिए स्कैनर कनेक्ट ही नहीं हो रहा है। दिस मॉडल नॉट रिस्पॉन्डिंग। तो ये पहले स्कैनर कनेक्ट होना चाहिए। चलिए देखते बाहर क्या प्रॉब्लम है। तो देखिए ये सब ईसीएम वगैरह खुला है इसमें, और वो भी बता रहे थे कि ईसीएम और क्लस्टर मीटर है ना कहीं दिए थे टेस्टिंग के लिए, तो बोलते नहीं हो पाया। अभी वो फॉल्ट पता नहीं चला या फिर पता नहीं क्या, और बोलते हुआ नहीं काम। तो पहले ईसीएम जो है ना, ये अपन ईसीएम ही पहले चेक करेंगे इसमें फॉल्ट है या नहीं है, फिर उसके बाद वायरिंग वगैरह चेक करेंगे। अगर इसमें प्रॉब्लम होगा तो पहले क्लियर करते। तो ये ईसीएम भी फाइनली रिपेयर हो गया। इसमें भी हुआ तो प्रॉब्लम, तो पता नहीं ये जो वर्कशॉप में आई उन लोग ने पहले वायरिंग चेक किए या फिर ईसीएम चेक किए, कहीं पे चेक किए थे तो सब फुला हुआ दिख रहा था। तो अभी अपन अपने तरीके से इसको किए, रिपेयर हो गया ये। इसमें भी प्रॉब्लम हुआ था, और ये देखिए क्लस्टर मीटर है ये, इसमें भी प्रॉब्लम हुआ था। ये भी रिपेयर हो गया है। अब इसको करेंगे कंप्लीट पूरा। इसको पूरा कंप्लीट करके फिर वायरिंग वगैरह सप्लाई वगैरह आगे चेक करते कि ईसीएम में सप्लाई वगैरह आ रहा है कि नहीं ठीक से। तो अभी लगाते ईसीएम को, ये हो गया ओके। इसके सब लॉक टूटे हुए, ये सब लॉक है ना इसके, ये टूट गए। तो अभी इसको जो अपने को लॉक करने के लिए तो बाद में करेंगे, पहले जो प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाना चाहिए। पहले चेक करना चाहिए, उसके बाद खोलना चाहिए, क्योंकि डायरेक्ट पहले प्रॉब्लम चेक करना चाहिए ना। अभी इसको टेम्पररी एसी लगा दिए, बाद में इसको फिक्स करेंगे। तो चलिए अंदर देखते क्या स्कैन लगाते क्या क्या है इसमें। और एक क्लस्टर मीटर भी लगा दिए, अभी ऐसे ही रखे टेम्पररी चेक करने के लिए। अभी ये लाइट, अभी ये तो नॉर्मल है। अभी इग्निशन ऑन करते, देखिए ये अभी भी है ना ब्लिंक हो ही रहा है। ये जो सिक्योरिटी लाइट ब्लिंक हो ही रहा है, और यहाँ भी डिजिट शो होना चाहिए, किलोमीटर वो सब शो होना चाहिए, वो नहीं हो रहा है। और देखिए फर्स्ट जो पार्ट है उसमें देखिए सब ये रॉन्ग था, ये सब आड़ा टेढ़ा लगा हुआ था। ये नीडल जब खोले थे, ये ईसीएम खोले थे पहले, और ये क्लस्टर मीटर खोल लिए थे। फिर ऐसे ही पता नहीं जिसको दिए थे उन्होंने ऐसे ही दे दिए सब लगा के। फिर जब अभी किए तो ये भी हो गया है रिपेयर, और ईसीएम भी हो गया है, लेकिन इसमें अभी भी है प्रॉब्लम। चलिए एक बार स्कैन करते। स्कैनर कनेक्ट किए, स्कैनर पे जाएंगे। अपना है फिएस्टा, इसमें जाएंगे 1.0 लीटर। तो स्कैन में भी बहुत टाइम लग रहा है, तो अभी इसमें जाएंगे 1.4 लीटर।
इंजन टाइप डूराटेक 16 वॉल्ट जो है ना, और 2013। ओके, डूराटेक, यस। काफ़ी टाइम लग रहा है। देखिए सिस्टम सिलेक्शन, पावर ट्रेन कंट्रोल मॉड्यूल, इंजन का काम करना है। देखिए इसमें अभी भी है ना कम्युनिकेशन नहीं हो रहा है ECM से। दिस मॉडल इज़ नॉट रिस्पॉन्डिंग। और एक बार देखते, देखिए ये अभी भी नहीं हो रहा है। तो इसका मतलब ये है, जब फर्स्ट टाइम जब कार रनिंग में बंद हुई ना, तो जो प्रॉब्लम था ECM का और क्लस्टर मीटर का प्रॉब्लम नहीं था। जो बता रहे थे कि ECM फॉल्ट था, बताए कहीं पे चेक कराए, वो जो बता रहे वर्कशॉप वाले, तो जब फर्स्ट टाइम जब कार बंद हुई ना, तो ECM का फॉल्ट नहीं था। ये फॉल्ट लग रहा है इलेक्ट्रिकल, क्योंकि कम्युनिकेशन नहीं हो रहा है। क्योंकि इसको बाहर चेक किए ECM वगैरह, जो प्रॉब्लम था पहले, जो उनको खोलने के बाद में हुआ होगा। तो अभी जब चेक किए ECM वगैरह पूरा रिपेयर होके कंप्लीट हो गया है, क्लस्टर मीटर भी हो गया है कंप्लीट। तो चलिए स्टेप बाय स्टेप वायरिंग चेक करते एक बार, चलते आगे, चलते बाहर। तो पहले जो है ना इसकी सप्लाई वगैरह चेक कर लेंगे कनेक्टर की। तो अभी पहले अपन चेक करते हैं इसका फ्यूज़ तो उन लोग भी चेक किए होंगे, लेकिन अभी अपन अपने तरीके से चेक करते हैं फ्यूज़। इसका फ्यूज़ बॉक्स यहाँ लेफ़्ट साइड में ग्लो बॉक्स के पीछे। अभी सब एक एक फ्यूज़ चेक कर लेंगे। एक तो रोड पे गाड़ी इतना आवाज़ आ रहा है ना, ECM में कैन कम्युनिकेशन नहीं हो रहा है। कैन कम्युनिकेशन, जो कम्युनिकेशन होना चाहिए, फॉल्ट हुई आ रहा है। सब फ्यूज़ देख लेते। फ्यूज़ तो सब ओके लग रहा है। तो फ्यूज़ तो ओके ही है। चलिए अभी आगे ECM का वायरिंग सप्लाई चेक करते एक बार। पहले चेक कर लेंगे ग्राउंड, इसको लगाते हो पॉजिटिव में। और इसमें ग्राउंड होगा, ये कपलर है ना जो पावर सप्लाई का, ये वाला, ये सॉकेट है ना पावर सप्लाई की है। और ये इंजेक्टर की, नोज़ल की वगैरह, पंप वगैरह, ये वो सब कैन लाइन वो सब इसमें होगा। पहले पावर सप्लाई देख लेते। तो इसमें ये देखिए, ये जो 3 सेम दिख रहा है ना, ये ग्राउंड होगा। फर्स्ट, सेकंड, चार नंबर, ये ग्राउंड ओके। अभी
लगाते इसको माइनस में, अभी प्लस चेक करते, प्लस एक भी आ रहा है या नहीं। सप्लाई तो बता नहीं रहा है एक में भी। चलिए पहले इसका है ना डायग्राम से इसका वायरिंग जो सप्लाई वोल्टेज है वो निकालते, फिर आगे दिखाते। तो इसका डायग्राम से जो निकाले ना कनेक्शन, इसमें जो सप्लाई वोल्टेज आएगा ना, देखिए 1 2 3 4 और ये ब्लैंक है ऊपर की लाइन में, और नीचे की लाइन है ना उसकी सेकेंड वाली। तो राइट साइड से ना ब्लू और रेड है ना फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड, ग्रीन येलो है ना ये इसका पॉजिटिव है इग्निशन करंट। तो सेकेंड लाइन में फर्स्ट सेकेंड थर्ड इसमें वोल्टेज आना चाहिए इग्निशन पे। जो फोल्ड है ना, फोल्ड देखिए कैसा है, हाँ फर्स्ट सेकेंड थर्ड इग्निशन नहीं आ रहा है, नहीं दिखा रहा है। अभी देखिए, अभी वायर पे टच करते, ये देखिए ये आया। इसी को पलटी करते फर्स्ट सेकेंड थर्ड, यहाँ नहीं आ रहा है। जो फॉल्ट है ना ये और जो रनिंग में हुआ था ना ये फॉल्ट हुआ था। तो अभी इसको ओपन करते, ओपन करने के लिए इसको ऐसा इसको निकालते। ये इसका इग्निशन है, और इग्निशन में जो बताया आपको फर्स्ट सेकेंड थर्ड, ये इग्निशन पे आ रहा है, ठीक है। तो ये जो प्रॉब्लम हुआ है ना, ये क्या हुआ है, ये पिन है ना, पिन टच नहीं हो रही है ECM में, यहाँ पे सप्लाई नहीं आ रहा है। चलिए इसको एकदम ठीक से लगाते फिर चेक करते। तो ये अभी हो गया कनेक्शन, ये लगा दिए ठीक से। अभी यहाँ पे देखिए सप्लाई जो पहले नहीं आ रही थी आया, और यही सेकंड लाइन में थर्ड नंबर 1 2 3। अभी देखिए, अभी इसको कनेक्ट करते ECM और चेक करते स्कैनर कनेक्ट हो रहा है, कम्युनिकेशन हो रहा है। स्कैनर कनेक्ट होगा, कम्युनिकेशन होगा, इमोबिलाइज़र का जो लाइट है नॉर्मल होगा तो कार स्टार्ट हो जाएगी। तो चलिए अभी इसको कनेक्ट करते पहले। तो ये कनेक्टर लगा दिए अभी चेक करने के लिए, बाद में इसको पूरा टेपिंग वगैरह पूरा करेंगे। चलिए अभी चलते अंदर और चेक करते स्कैनर वगैरह कनेक्ट हो रहा है क्या नहीं, स्कैनिंग हो रही कि नहीं। स्कैनर ऑन करना, ये पकड़ना स्कैनर, दरवाज़ा बंद करना वो साइड का। तो इग्निशन करते ऑन, इग्निशन ऑन हो गया। और देखिए डिजिट भी आ गया, देखिए, और ये मोबिलाइजर का लाइट। अभी ऑन किए, इमोबिलाइजर का लाइट आया, चला गया है, डिजिट भी आ गया। तो अभी एक बार स्कैनर देखते कनेक्ट हो रहा है क्या। स्कैनर कनेक्ट करके रखे, पहले कनेक्ट नहीं हो रहा था ना, जाते इंटेलिजेंट डायग्नोस।
देखिए ये वन टाइम में कनेक्ट हो गया, बता भी दिया ईयर 2012 फोर्ड, ये भी नंबर है। फिएस्टा अभी चलते पावर ट्रेन में। अभी ये डायरेक्ट लेके गया क्योंकि ऑटोमेटिक जो इंटेलिजेंट की है ना स्कैनिंग, तो ये डायरेक्ट वहीं पे लेके गया है। और पहले जो स्कैन कर रहे थे कम्युनिकेशन नहीं हो रहा था, वो मैन्युअली कर रहे थे। अभी रीड प्रोटोकॉल कीज ऑन, स्कैनर कनेक्ट हुआ, ECM से कनेक्ट हुआ है, पहले कम्युनिकेशन नहीं हो रहा था। देखिए अभी इसने बता दिया जो जो फोल्ड हुए हैं ना इसमें। इनटेक एयर टेम्परेचर ये तो खुला हुआ है, एयर फिल्टर, पावर ट्रेन कंट्रोल मॉड्यूल, मेन रिले ओपन और शॉर्ट। चलिए इसको एक बार क्लियर करते हुए ना, शायद पहले के फॉल्ट हो गए। ये एयर फिल्टर तो खुला हुआ है। ग्लो प्लग कंट्रोल मॉड्यूल, ये फिल्टर का है, ग्लो प्लग कंट्रोल मॉड्यूल, इनटेक एयर टेम्परेचर। चलिए ये तो इससे तो ये जो फिल्टर वगैरह खुला हुआ है ना उसका है, और एक ये हीटर प्लग का कंट्रोल मॉड्यूल का है वो। चलिए वो तो बाद में देखेंगे, अभी देखते एक बार स्टार्ट करके कार स्टार्ट होती है या नहीं। कंप्लीट हो गया पूरा, अभी देखते एक बार स्टार्ट करके। देखो कार स्टार्ट हो गई, कार बंद करके देखते। सेल्फ मार, बंद करके स्टार्ट कर दो, कर। तो ये ECM को सील कर दिए, पानी वानी ना जाए, उसके लिए बॉन्ड लगा दिए। और ये इसका लॉक टूटा था ना, तो इसको क्लिप ऐसे लगाए। ये सब इसके लॉक टूटे हुए हैं ना, ये सब लॉक टूटे हुए, तो इसके लिए अभी ये ऐसा लगा दिए टाई क्लिप, और जो एक्स्ट्रा है उसको कटिंग कर देते, ये निकलेगा नहीं। फिर फिटिंग करके चलते एक बार चेक कर लेते। तो जो प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो गया। और ये एक लाइट ब्लिंक हो रहा है, ये देख लेंगे, जो भी फॉल्ट हुए वो देख लेंगे। बाकी जो अपना काम था स्टार्ट करना था तो ये हो गया। एक बार स्कैन कर लेते, स्कैन पे क्या फॉल्ट आ रहा है। और ये इस पे ग्लो प्लग कंट्रोल सर्किट का एरर है, ये देख लेंगे। लेकिन अपना जो काम था, जो बताए थे स्टार्ट करना था कार, वो स्टार्ट हो गया। तो ये थी फोर्ड फिएस्टा डीजल डूराटेक की इंजन। तो देखिए जो जो प्रॉब्लम था आपके साथ में शेयर किए फ्रेंड्स। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते नेक्स्ट वीडियो में। तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूले। थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग।